વડોદરા શહેરના ભાયલી વિસ્તારમાં બનેલી દુષ્કર્મની ઘટનાના વિરોધમાં મુસ્લિમ સમાજના આગેવાનો રસ્તા પર ઉતર્યા બળાત્કારની ઘટનામાં સંડોવાયેલા બળાત્કારીઓને ફાંસીની સજા આપવાની માંગ કરવામાં આવી મુસ્લિમ સમાજના અગ્રણીઓ દ્વારા તાંદરજા ડી માર્ટ નજીક બનાવના વિરોધમાં માનવ સાકર થતી આરોપીઓને ફાંસીની સજા થાય તેવી માંગણી સાથે વિરોધ પ્રદર્શન કરવામાં આવ્યું બે દિવસ અગાઉ વિધર્મીઓ દ્વારા આ जघन्य कृत्य कर त्यारे मुस्लिम समाज में आ कृत्य लाई भारे रोष जो मिली रोड आज मुस्लिम समाज की तरफ से जो दुष्कर्म किया था थोड़े दिनों पहले एक बाड़ा के ऊपर बलात्कार किया था उसके मामले में जो आरोपी है वो मुस्लिम है उसके संदर्भ में हम लोगों को और मुस्लिम समाज को खूब दुख पहुंचा है और उन आरोपियों को जिन्होंने समाज को बदनाम किया है उनको कड़क में कड़क सजा हो फांसी की सजा हो और दूसरी मांगनी यह है कि एक मुस्लिम कहला ही नहीं सकते जो शराब पीते हैं तो हम आज प्रशासन से और राज्य से ये मांगनी करते हैं कि ये इस्लाम की कायदे के मुताबिक इसको सजा होनी चाहिए जो संसार कहने में आता है सऊदी अरबिया में सरकार अगर इसको हमको सौंपेगी तो हम मैदान में इसको आजा गाड़ कर पत्थरों से मारेंगे और इसकी इमरत लोग हासिल करेंगे इसके साथ साथ जो हमारे दूसरे समाज के भाइयों को लागनी और ठेस पहुंची है उसके लिए आज हमने खुलकर मुस्लिम समाज ने इनका विरोध किया है और इनको फांसी की सजा होनी चाहिए